यहाँ पे रोड की क्या सूरत हाल है। यहाँ पे डेली के बुनियाद पे तकरीबन 15 से 20 मोटरसाइकिल जो है हादसा का शिकार होते हैं। अगर एम्बुलेंस टों टों करती रहती है लेकिन कोई रास्ता नहीं देता, रास्ते की गुंजाइश ही नहीं है, रोड के ऊपर इतनी पोजीशन नहीं है एम्बुलेंस को क्रॉस करने की। एम्बुलेंस जनाब आ जा रही है, दूर दूर से कैजुअल्टियाँ आ रही हैं। DHO रोड है, नवांशहर टाउनशिप तक ये रोड जा रही है। यहाँ पे तकरीबन डेली 1-2 बाइक वाले लाजमी गिरते हैं, उसमें फैमिली भी होती है, छोटे छोटे बच्चे बैठे होते हैं। इसकी हालत आके खुद देखें, वीडियो से शायद आपको समझ ना आए, गाड़ी में बैठ के आके देखें इसके अंदर क्या बना हुआ है। मैं तो कहता हूँ ठीक बीमार तो बीमार ठीक बने, बीमार साथ हो जाता है। बिस्मिल्लाह।